Solutions of the questions asked in question bank of lesson number 4, Effects of Electric Current, Science 1. Question 1 kya hai? Choose the correct option in the multiple choice answer for the following questions. Ye 1 mark ka hota hai. Aur lesson number 4 ka jo multiple choice question hai, wo 43rd question se start hota hai. 43rd fill up kya hai? The unit of electric power is dash. The answer kya hai? Watt. Aur iska jo answer hai, wo textbook mein page number 48 mein diya hua hai. You can see in page number 48, over here it is given, the unit of electrical power is 1 watt. 44th fill up kya hai? The live and the neutral wires have potential differences of dash. The answer hai 220 volt. Aur ye page number 49 mein diya hai, the live and the neutral wires have potential difference of 220 volt. 45th fill up, in an electric bulb coil of dash metal is used. The answer kya hai? Correct option hai B, tungsten. Wo page number 49 mein diya hai. A tungsten wire is used in an electric bulb. 46th fill up, the electricity bill specifies the usage in dash. The answer kya hai? Option D, unit. Ye page number 49 mein diya hai, green box mein. The electricity bill specifies the usage in units. 47th fill up, the frequency of AC is dash hertz. The correct option kaun sa? Option B, 50 hertz. Ye page number 59 pe diya hua, you can see over here. The frequency of AC is 50 hertz. 48th fill up, these days when current in the circuit suddenly increases, dash switches are used. The correct option kaun sa? Answer kaun sa? Option D, that is MCB. That is given in page number 50. These days miniature circuit breakers, isko short form mein MCB likhte hai, to answer kya tha? MCB. Switches are used in homes when the current in the circuit suddenly increases, this switch opens and current stops. To aajkal kya use karte hai? MCB. 49 fill up, a coil of an alloy dash is used in electric heater cooker has a resistor. तो आंसर क्या है? ऑप्शन बी, निक्रोम. ये पेज नंबर 49 पे दिया है. अ कॉइल मेड अप ऑफ एन एलॉय निक्रोम इज यूज्ड इन द इलेक्ट्रिक हीटर कुकर हैज अ रेजिस्टर. 50th फिल अप, द राइट हैंड थंब रूल इज आल्सो कॉल्ड डैश रूल. तो करेक्ट आंसर कौन सा? ऑप्शन डी, मैक्सवेल्स कॉक स्क्रू. ये पेज नंबर 53 में दिया हुआ है. द राइट हैंड थंब रूल इज कॉल्ड मैक्सवेल्स कॉक स्क्रू रूल. 51st fill up kya hai? Dash is used for electrical measurements. To iska answer kya? Option B, galvanometer. Ye page number 57 mein diya hai. We can make some electrical measurements with it. It idhar kya hai? Galvanometer. 52nd fill up, which of the following scientists invented the rule of electromagnetic induction? तो आंसर है ऑप्शन डी, माइकल फैराडे. दिस इज गिवन इन पेज नंबर 56. इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन रिसर्च वाज डन बाय द ग्रेट साइंटिस्ट माइकल फैराडे. 53rd फिल अप जो है वो लेसन नंबर 4 का लास्ट है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का. तो 53rd फिल अप क्या है? द यूनिट ऑफ इंटेंसिटी ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड इज डैश. तो आंसर क्या है? अस्टर्ड. ये 52 पेज में दिया हुआ है. The unit of intensity of the magnetic field is termed as a stud. Question 1 bhi kya hai? Find the correlation. Aur lesson number 4 ka jo question hai, wo question number 9 se start hota hai. So what is question number 9? Electric motor converts electrical energy into mechanical energy. Then what does electric generator do? Electric generator iska just opposite karta hai, converts mechanical energy into electrical energy. That answer is given in page number 59. Electric generator convert kya karta hai? Your mechanical energy is used to rotate the current carrying coil in a magnetic field around an axle, thereby producing electricity. Yani electric generator kya karta hai? Mechanical energy ko electricity mein convert karta hai. क्वेश्चन नंबर 10, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल क्या फाइंड आउट कर सकता है? इलेक्ट्रिक करंट, डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट. और फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल क्या, व्हाट वी कैन फाइंड आउट? द डायरेक्शन ऑफ द इंड्यूस्ड करंट. दैट इज गिवन इन पेज नंबर 58. फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल से क्या फाइंड आउट कर सकता है?
the middle finger shows the direction of the induced current. So this rule is known as Fleming's right hand rule. The right hand rule say we can find out what direction of the induced current. Find the correlation of lesson number 4 ka last question kaun sa, question number 11. Question number 11 mein kya diya, alternating current agar oscillatory hai तो डायरेक्ट करंट क्या है, नॉट ऑक्सीलेटरी. ये पेज नंबर 59 पे दिया हुआ है. द डायरेक्ट करंट कैन इंक्रीज, कैन बी स्टेबल और कैन रिड्यूस ऑल्सो, बट इट इज़ नॉट ऑक्सीलेटरी. तो आंसर क्या है, नॉट ऑक्सीलेटरी. क्वेश्चन 1B में ऑड वन आउट भी पूछते हैं. यहाँ पे क्या पूछा है, क्वेश्चन 1B, फाइंड एन ऑड वन आउट एंड गिव इट्स एक्सप्लेनेशन. तो ऑड वन आउट भी ढूंढना और उसका एक्सप्लेनेशन भी देना है. लेसन नंबर 4 का ऑड वन आउट कौन सा क्वेश्चन से स्टार्ट होता है, क्वेश्चन नंबर 11. क्वेश्चन नंबर 11 में क्या दिया है, वोल्ट मीटर, एम मीटर, गैल्वेनोमीटर और इलेक्ट्रिक मोटर. यहाँ पे ऑड वन आउट कौन सा है, इलेक्ट्रिक मोटर. रीज़न क्या है, एक्सप्लेनेशन क्या है, इलेक्ट्रिक मोटर इज़ अ डिवाइस विच कन्वर्ट्स इलेक्ट्रिकल एनर्जी इंटू मैकेनिकल एनर्जी, वेयर एज अदर डिवाइसेस आर यूज टू मेजर करंट एंड पोटेंशियल डिफरेंस इन अ सर्किट. 12th क्वेश्चन, लाउड स्पीकर, मैग्नेट, माइक्रोफोन, इलेक्ट्रिक मोटर. तो ऑड वन आउट कौन सा है, मैग्नेट. रीज़न क्या है, लाउड स्पीकर, माइक्रोफोन और इलेक्ट्रिक मोटर आर डिवाइसेस विच आर बेस्ड ऑन द फिनोमेन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, वेयर एज मैग्नेट इज नॉट. तो आंसर ऐसा लिखना है, अदर डिवाइसेस आर बेस्ड ऑन द फिनोमेनन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म व्हाइल मैग्नेट इज नॉट. 13th क्वेश्चन, फ्यूज वायर, बैड कंडक्टर, रबर ग्लव्स एंड जनरेटर. इसमें ऑड वन आउट कौन सा है, जनरेटर. जनरेटर जो है वो प्रोड्यूसेस करंट, करंट को प्रोड्यूस करता है, लेकिन फ्यूज वायर, बैड कंडक्टर, रबर ग्लव्स जो है इट रिस्ट्रिक्ट्स द फ्लो ऑफ करंट. तो आंसर ऐसा लिखना है, जनरेटर प्रोड्यूसेस करंट वेयर एज अदर्स रिस्ट्रिक्ट द फ्लो ऑफ करंट. क्वेश्चन नंबर 14, टंगस्टन, निक्रोम, एल्यूमिनियम, आयन. यहाँ पे ऑड वन आउट कौन सा है, निक्रोम. वाई, बिकॉज टंगस्टन, एल्यूमिनियम, आयन आर मेटल्स वेयर एज निक्रोम इज एन एलॉय. तो आंसर ऐसा लिखना है, निक्रोम इज एन एलॉय यूज फॉर मेकिंग वायर्स वाइल अदर्स आर मेटल्स. लेसन नंबर 4 का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15. क्वेश्चन नंबर 15 में क्या पूछा है, बॉयलर, इलेक्ट्रिक स्टोव, इलेक्ट्रिक बल्ब और इलेक्ट्रिक बेल. ऑड वन आउट इधर क्या है, इलेक्ट्रिक बेल. रीज़न क्या है, बॉयलर, इलेक्ट्रिक स्टोव, इलेक्ट्रिक बल्ब, इसमें जब एक करंट पास होता है तो हीट एनर्जी प्रोड्यूस होता है बिकॉज इट बिकम्स हॉट. इलेक्ट्रिक बेल में ऐसा कुछ नहीं होता है. तो रीज़न कैसा लिखना है, ऑड वन आउट इज इलेक्ट्रिक बेल, अदर्स आर यूज टू जनरेट हीट एनर्जी व्हेन इट बिकम्स हॉट, वेयर एज इलेक्ट्रिक बेल डू नॉट प्रोड्यूस एनी हीट एनर्जी. क्वेश्चन 1B में आंसर इन वन सेंटेंस भी पूछते हैं. तो क्वेश्चन 1B, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस इन वन सेंटेंस. लेसन नंबर 4 का जो है वो क्वेश्चन नंबर 14 से स्टार्ट होता है. क्वेश्चन नंबर 14 क्या है, वॉट इज़ द हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट. इसका जो आंसर है वो पेज नंबर 48 में दिया है. व्हेन अ रेजिस्टर इज कनेक्टेड इन एन इलेक्ट्रिकल सर्किट, हीट इज प्रोड्यूस्ड इन इट ड्यू टू द करंट. दिस इज नोन एज हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट. क्वेश्चन नंबर 15, विच मेटल यूज टू मेक द फिलामेंट ऑफ एन इलेक्ट्रिक बल्ब. तो उसका आंसर है टंगस्टन. सो मेटल यूज टू मेक द फिलामेंट ऑफ एन इलेक्ट्रिक बल्ब इज टंगस्टन. इसका आंसर जो है पेज नंबर 49 में दिया है. अ टंगस्टन वायर इज यूज इन एन इलेक्ट्रिक बल्ब. क्वेश्चन नंबर 16, वॉट इज अ शॉर्ट सर्किट. इसका आंसर जो है पेज नंबर 49 में दिया हुआ है. ड्यू टू अ फॉल्ट इन द इक्विपमेंट और इफ़ द प्लास्टिक कोटिंग ऑन द लाइव एंड द न्यूट्रल वायर्स गिव्स वे, द टू वायर्स कम इन कॉन्टैक्ट विद ईच अदर एंड अ लार्ज करंट फ्लोज थ्रू इट प्रोड्यूसिंग हीट. लास्ट में लिखना, दिस इज नोन हैज शॉर्ट सर्किट. क्वेश्चन नंबर 17, वॉट इज द पोटेंशियल डिफरेंस. तो इसका आंसर है, द पोटेंशियल डिफरेंस इज द डिफरेंस इन द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ऑफ टू डिफरेंट पॉइंट्स. क्वेश्चन नंबर 18, हाउ मच वॉल्ट्स पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन लाइव एंड न्यूट्रल वायर्स. तो उसका आंसर पेज नंबर 49 में दिया है. द लाइव एंड द न्यूट्रल वायर्स हैव पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ 220 वोल्ट. क्वेश्चन नंबर 19, व्हाट इज यूज्ड टू टर्न ऑफ द सडन इंक्रीज इन करंट इन द इलेक्ट्रिकल सर्किट ऑफ द हाउस नाउअडेज. तो आंसर कैसे लिखना है, नाउअडेज मिनिएचर सर्किट ब्रेकर्स MCB is used to turn off the sudden increase in current in the electrical circuit of the house. I repeat once more, शुरू कैसा करना है, nowadays और इसके बाद comma डालो, miniature circuit breakers MCB
is used to turn off the sudden increase in current in the electrical circuit of the house? इसका आंसर जो है वो पेज नंबर 50 में दिया है. दीज डेज मिनीचर सर्किट ब्रेकर्स MCB स्विचेस आर यूज्ड इन होम्स. व्हेन द करंट इन द सर्किट सडनली इंक्रीजेस दिस स्विच, दिस का मतलब क्या है, MCB इंक्रीजेस, MCB स्विचेस ओपन्स एंड करंट स्टॉप्स. क्वेश्चन नंबर 20, राइट टू डिवाइसेस बेस्ड ऑन द हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट. तो आंसर है टू डिवाइसेस बेस्ड ऑन द हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट आर, यहाँ पे दिया है पेज नंबर 49 में, हीटर, कुकर और इलेक्ट्रिक बल्ब. दूसरा एग्जांपल्स है इलेक्ट्रिक आयन, गीजर, फ्यूज वायर, ओवन, ये सब हीटिंग इफेक्ट के ऊपर ही बेस्ड है. क्वेश्चन में सिर्फ दो ही पूछा है तो एनी टू यू कैन राइट डाउन. 21st क्वेश्चन, राइट फ्लेमिंग्स राइट हैंड थंब रूल. ये पेज नंबर 53 में दिया है. यहाँ पे हेल्ड दिया है, हेल्ड को चेंज करके होल्ड लिखना. होल्ड द कंडक्टर इन राइट हैंड इन सच अ वे दैट थंब पॉइंट्स इन द डायरेक्शन ऑफ द करंट, देन टर्न फिंगर्स अराउंड द कंडक्टर. द डायरेक्शन ऑफ द फिंगर्स इज द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फोर्स. 22nd क्वेश्चन, राइट फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल. ये पेज नंबर 55 में दिया है. अकॉर्डिंग टू दिस, दिस के जगह में क्या लिखना है, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल. तो आंसर क्या आएगा, अकॉर्डिंग टू फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल द लेफ्ट थंब, लेफ्ट हैंड थंब, इंडेक्स फिंगर एंड द मिडिल फिंगर आर स्ट्रेच सो हैज़ टू बी परपेंडिकुलर टू ईच अदर. इफ द इंडेक्स फिंगर इज इन द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड एंड द मिडिल फिंगर पॉइंट्स इन द डायरेक्शन ऑफ द करंट, देन द डायरेक्शन ऑफ द थंब इज द डायरेक्शन ऑफ द फोर्स ऑफ द कंडक्टर. 23rd क्वेश्चन, राइट फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल. ये पेज नंबर 58 में दिया है. स्ट्रेच द थंब, द इंडेक्स फिंगर एंड द मिडिल फिंगर, फिंगर के बाद लिखना ऑफ राइट हैंड. आई रिपीट वंस मोर, स्ट्रेच द थंब, द इंडेक्स फिंगर एंड द मिडिल फिंगर ऑफ राइट हैंड इन सच अ वे दैट दे विल बी परपेंडिकुलर टू ईच अदर. इन दिस पोजिशन द थंब इंडिकेट्स द डायरेक्शन ऑफ मोशन ऑफ द कंडक्टर, द इंडेक्स फिंगर द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड एंड द मिडिल फिंगर शोज द डायरेक्शन ऑफ द इंड्यूस्ड करंट. 24th क्वेश्चन, वॉट इज अ सोलेनाइड. इसका आंसर पेज नंबर 54 में दिया है. वेन अ कॉपर वायर विथ अ रेजिस्टिव कोटिंग इज वाउंड इन अ चेन ऑफ लूप्स लाइक अ स्प्रिंग, इट इज कॉल्ड सोलेनाइड. 25th क्वेश्चन, लेबल द फॉलोइंग डायग्राम. तो डायग्राम नेक्स्ट पेज में दिया हुआ है. सो दीज आर द टू डायग्राम. फर्स्ट वन इज वॉट, राइट हैंड थंब रूल का डायग्राम दिया है और ये बॉक्सेस को फिल करना है. ये बॉक्स में क्या फिल करना है, इलेक्ट्रिक करंट, और यहाँ पे क्या फिल करना है, राइट हैंड, और यहाँ पे क्या फिल करना है, मैग्नेटिक फील्ड. ये पेज नंबर 53 में डायग्राम दिया. यू कैन सी इन दिस बॉक्स व्हाट विल कम, इलेक्ट्रिक करंट. ये बॉक्स में क्या लिखना है, राइट हैंड, और इस बॉक्स में क्या लिखना है, मैग्नेटिक फील्ड. डायग्राम बी क्या है, फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल. तो इस बॉक्स में क्या लिखना है, डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड. ये बॉक्स में क्या लिखना है, मोशन ऑफ कंडक्टर, और ये बॉक्स में क्या लिखना है, डायरेक्शन ऑफ द इंड्यूस्ड करंट. ये पेज नंबर 58 में डायग्राम दिया है. सो इन दिस बॉक्स वी हैव टू फिल व्हाट, डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड, और यहाँ पे बॉक्स दिया था वहाँ पे क्या लिखना है, मोशन ऑफ अ कंडक्टर, और इस बॉक्स में यहाँ पे जो बॉक्स दिया था उसमें क्या फिल करना है, डायरेक्शन ऑफ द इंड्यूस्ड करंट. क्वेश्चन 1B में मैच द कॉलम भी पूछते हैं. लेसन नंबर 4 का सिर्फ एक ही मैच द कॉलम है, दैट इज 6th one. यहाँ पे क्या दिया है, कॉलम ए में डायरेक्ट करंट और अल्टरनेटिंग करंट. तो डायरेक्ट करंट क्या है, नॉन ऑक्सीलेटरी, और अल्टरनेटिंग करंट क्या है, ऑक्सीलेटरी. सो डायरेक्ट करंट इज वॉट, बी, दैट इज नॉन ऑक्सीलेटरी, एंड अल्टरनेटिंग करंट इज वॉट, ए, दैट इज ऑक्सीलेटरी. ये पेज नंबर 59 में दिया हुआ है. द डायरेक्ट करंट कैन इंक्रीज, कैन बी स्टेबल और कैन रिड्यूस ऑल्सो, बट इट इज नॉट ऑक्सीलेटरी. नॉट ऑक्सीलेटरी दिया है, डायरेक्ट करंट नॉट ऑक्सीलेटरी. तो डायरेक्ट करंट में क्या आएगा, नॉन ऑक्सीलेटरी, और ऑल्टरनेटिंग करंट क्या है, ऑक्सीलेटरी. तो ऑल्टरनेटिंग करंट इज वॉट, ऑक्सीलेटरी. क्वेश्चन 1B में राइट और रॉन्ग सेंटेंसेस भी पूछते हैं. लेसन नंबर 4 का राइट और रॉन्ग स्टेटमेंट जो है वो क्वेश्चन नंबर 30 से स्टार्ट होता है. तो क्वेश्चन नंबर 30 में क्या पूछा है, द ऑल्टरनेटिंग करंट इज अ वाइब्रेटिंग करंट. ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, वाइब्रेटिंग करंट नहीं है ऑल्टरनेटिंग करंट. ऑल्टरनेटिंग करंट इज ऑक्सीलेटरी करंट. ये पेज नंबर 59 में दिया हुआ है, ऑल्टरनेटिंग करंट इज ऑक्सीलेटरी.
तो दिस स्टेटमेंट, स्टेटमेंट 30 जो है वो रॉन्ग स्टेटमेंट है. यहाँ पे वाइब्रेटिंग करंट नहीं रहना चाहिए, ऑक्सीलेटरी करंट रहना चाहिए. 31st स्टेटमेंट, इलेक्ट्रिकल वायर्स एंड न्यूट्रल वायर्स हैव अ 220 वोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस. दिस इज़ अ रॉन्ग स्टेटमेंट. यहाँ पे इलेक्ट्रिकल वायर्स नहीं रहना चाहिए, लाइव वायर्स रहना चाहिए. ये जो स्टेटमेंट है पेज नंबर 49 में दिया हुआ है, द लाइव एंड न्यूट्रल वायर्स हैव पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ 220 वोल्ट. सो द 31st स्टेटमेंट में इलेक्ट्रिकल वायर्स के जगह में क्या रहना चाहिए, लाइव वायर्स. स्टेटमेंट 32 में क्या दिया है, इंक्रीजिंग द करंट पासिंग थ्रू द वायर डिक्रीजेस द मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी. ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, ये पेज नंबर 52 में दिया हुआ है. यहाँ पे क्या दिया है, इफ़ द करंट थ्रू द वायर इज इंक्रीज द इंटेंसिटी ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड ऑल्सो इंक्रीजेज. यानी मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज होता है, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज होता है अगर करंट पासिंग थ्रू द वायर इज इंक्रीज. यहाँ पे क्या दिया है, इंक्रीजिंग द करंट पासिंग थ्रू द वायर, यानी जब ये करंट इंक्रीज करता है तो इसमें क्या दिया है, मैग्नेटिक फील्ड का इंटेंसिटी जो है डिक्रीज होता हुआ ये दिया है. इट डजंट डिक्रीज, इट ऑल्सो इंक्रीजेज. सो व्हेन द करंट पासिंग थ्रू द वायर इंक्रीजेज, द मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी ऑल्सो इंक्रीजेज, नॉट डिक्रीजेज. 33rd स्टेटमेंट क्या दिया, यूज गैल्वेनोमीटर्स फॉर इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट्स. दिस इज़ अ राइट स्टेटमेंट. ये पेज नंबर 57 में दिया हुआ है. वी कैन मेक सम इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट्स विद इट. इट इधर क्या है, गैल्वेनोमीटर. तो गैल्वेनोमीटर के मदद से इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट्स कर सकते हैं. सो दैट इज़ वॉट इज़ गिवन ओवर हियर, यूज गैल्वेनोमीटर्स फॉर इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट्स. सो दिस इज़ अ राइट स्टेटमेंट. 34th स्टेटमेंट, द फ्रीक्वेंसी ऑफ द ऑल्टरनेटिंग करंट इज 50 हर्ट्स. दिस इज़ ऑल्सो अ राइट स्टेटमेंट. ये जो है पेज नंबर 59 में दिया है. द फ्रीक्वेंसी ऑफ एसी, एसी का मतलब क्या, ऑल्टरनेटिंग करंट. सो द फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑल्टरनेटिंग करंट इज 50 हर्ट्स. द सेम स्टेटमेंट इज गिवन ओवर हियर, द फ्रीक्वेंसी ऑफ द ऑल्टरनेटिंग करंट इज 50 हर्ट्स. सो दिस इज़ अ राइट स्टेटमेंट. लेसन नंबर 4 का लास्ट स्टेटमेंट, राइट और रॉन्ग का स्टेटमेंट लास्ट वन, लेसन नंबर 4 का कौन सा, 35th. 35th में क्या दिया है, इलेक्ट्रोकेमिकल्स आर डिवाइसेस दैट कन्वर्ट इलेक्ट्रिकल एनर्जी इनटू मैकेनिकल एनर्जी. दिस इज़ अ रॉन्ग स्टेटमेंट. व्हाई इट इज़ अ रॉन्ग स्टेटमेंट, यहाँ पे इलेक्ट्रोकेमिकल्स नहीं रहना चाहिए, इलेक्ट्रिक मोटर्स रहना चाहिए. इलेक्ट्रिक मोटर्स आर डिवाइसेस दैट कन्वर्ट इलेक्ट्रिकल एनर्जी इनटू मैकेनिकल एनर्जी. ये पेज नंबर 55 में दिया है. अ डिवाइस चेंजिंग इलेक्ट्रिकल एनर्जी इनटू मैकेनिकल एनर्जी इज नोन एज इलेक्ट्रिक मोटर. तो इलेक्ट्रोकेमिकल्स के जगह में क्या आना चाहिए, इलेक्ट्रिक मोटर.